वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम कर रहे हैं मछली पकड़ रहे हैं, फिशिंग कर रहे हैं। दे पता नहीं मच्छी आएगा। और ये है बीच, देखिए मच्छी ही नहीं आया, मच्छी नहीं आया दोस्तों, मछली ही नहीं आया। मछली वो जिया हाथी भाग गया। तो अब मेरी बारी है मच्छी पकड़ने का। मैं तो बड़ा शार की पकड़ूंगा। वो रहा बोट, वो लोग बड़े मच्छी पकड़ने के लिए। अच्छा तो दोस्तों आज हम पकड़ रहे हैं मछली। आई थिंक मछली आ गया, मछली आ गया। मच्छी खाए। तो दोस्तों मैंने मछली पकड़ा था, लेकिन इंट्रो की वजह से वो मच्छी छूट के भाग गया। तो अब मैं फिर से एक बार मछली पकड़ूंगा। देखता है मछली आ गई कि क्या। भी मेरा इंट्रो भी हो गया। तो दोस्तों मेरी और मेरी बाइक की फिशिंग हो चुकी है। तो अब हम घर जाएंगे और उस मछली को खाएंगे। मैं आपको मछली बताता हूँ जो मैंने अपना पापा के पास आके बताया था। तो मैं अब भी बताता हूँ मछली। तो दोस्तों ये रहा मच्छी हमने जो पकड़ा था। इसमें पता नहीं कितना है, लेकिन बहुत है। एकदम फ्रेश है मच्छी। अरे पता नहीं कौन सा, मुझे भी नाम नहीं पता। अभी मेरा हाथ भी गंदा हो गया। तो वो लोग अभी फिशिंग कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। तो अगर आपको मज़ा आया तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। एंड बाय बाय।